लेकिन एक बात कह के जा रहा हूं, जो आज आपने पसीना लिया है ना, ये खाली नहीं जाएगा, हरियाणा की राजनीति में रंग लेके आएगा। मैं सारा हरियाणा घूम के आज यहां पहुंचा हूं, मुख्य सारे हरियाणा घूमा हूं, और वहां देखा मैंने एक ही बात, एक ही आवाज आ रही है लोगों की, अब की बार हरियाणा में कांग्रेस की सरकार। 36 बिरादरी ये मन बना चुकी हैं कि हरियाणा में अब की बार कांग्रेस की सरकार बने। जो पूजा जी कह रही थी, ये आम आदमी की आवाज है, कांग्रेस आ रही है, भाजपा जा रही है। तो ये क्यों हुआ है बदलाव, ऐसे हुआ? ये ऐसे हुआ कि लोगों ने तोल के देख लिया। जो 10 साल कांग्रेस की सरकार थी, 2005 से 2014 तक, और 14 से लेकर 24 तक बीजेपी और जेजेपी की सरकार है, इनका देख लिया। हमारी उपलब्धियां देखी, इनकी विफलताएं देखी। हर वर्ग मौजूदा सरकार से विमुख है, चाहे वो किसान हो, मजदूर हो, व्यापारी हो, कर्मचारी हो, शहरी हो, ग्रामीण हो, क्योंकि किसी का किया ही कुछ नहीं, कोई उपलब्धि इनके नाम नहीं। वायदे बहुत किए, वायदा किया इन्होंने कि 2022 तक हम किसान की आमदनी दुगनी कर देंगे। आमदनी तो दुगनी नहीं करी, लेकिन लागत कई गुना बढ़ा दी। याद कर लो आप, 2014 में डीजल का क्या भाव था, खाद का क्या भाव था, कीटनाशक दवाई का क्या भाव था। 2014 में डीजल पूरे हिंदुस्तान में, हरियाणा में सबसे सस्ता था, आज सबसे महंगा है। जाके देख लो आप, पंजाब से भी महंगा है, चंडीगढ़ से भी महंगा है, दिल्ली से भी महंगा है। तो लागत तो बहुत बढ़ा दी। इसी प्रकार से जितने भी वायदे किए, कोई वायदा नहीं पूरा किया। अब सवाल आता है इस बात का, बहुत सारे साथियों ने चर्चा कर दी कि भाई अब लोग ये कहते हैं ये ठीक बात है, 10 साल में जो 2014 में जो हमने कांग्रेस सरकार छोड़ी, कांग्रेस ने, उस समय हरियाणा प्रति व्यक्ति आय में, प्रति व्यक्ति निवेश में, कानून व्यवस्था में, नौकरी देने में, खेल और खिलाड़ियों में पूरे हिंदुस्तान में नंबर 1 प्रदेश था। आज 10 साल के बाद नंबर 1 किस चीज में हो गया भाई? बेरोजगारी में, अपराध में, महंगाई में, कानून व्यवस्था की बात ही नहीं। इनका सोशल प्रोग्रेसिव इंडेक्स है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसने भी हरियाणा को असुरक्षित प्रदेश बताया। रोज फरोख्तियां मांगी जा रही है, डाके मारे जा रहे हैं, धमकियां दी जा रही है, कत्ल हो रहे हैं, बलात्कार हो रहे हैं। ऐसा प्रतीत होता है सरकार नाम की चीज कोई, ये नहीं है आज पहली दफा हुआ था। 2005 से भी पहले एक बार ऐसा ही माहौल बना था हरियाणा में। 2005 में कांग्रेस की सरकार आई और मेरे को सेवा करने का मौका मिला। बनते ही मैंने एक बात कह दी थी, क्योंकि उस समय भी अपराध बहुत थे, जेल से राज चलता था। बनते ही मैंने कह दिया था, अपराधियों या तो अपराध छोड़ दो या हरियाणा छोड़ दो। याद होगा आपको, छोड़ गए और 10 साल में हम नंबर 1 प्रदेश बन गए। अब कहां, हमारा नंबर ही कहीं नहीं है, बहुत पिछड़ गए। तो ये आपने देखना है, हमने जो भी काम किए, मान लो गरीब आदमी के लिए 100-100 गज के प्लॉट की हमने स्कीम बनाई, 4 लाख के करीब प्लॉट दिए हमने, और 3 लाख अंकित कर दिए थे। आते ही इन्होंने स्कीम बदल दी। बच्चों के, गरीब बच्चों की स्कॉलरशिप का था, उसमें घोटाला कर दिया, घोटाला पे घोटाला। ये सरकार का काम है। तो अब तो जैसे बताया पूजा जी ने, भाई हमारी सरकार आएगी तो 100-100 गज के प्लॉट की फिर स्कीम शुरू करेंगे, 7-3.5 लाख का 2-2 कमरे का मकान बना के देंगे ताकि आगे बढ़े। कोई वायदा पूरा नहीं किया।
बच्चे बुजुर्गों की पेंशन हो, हमने वादा किया देंगे हम। किसान की बात है, किसान को हरियाणा में हम जो है एमएसपी की कानूनी गारंटी देंगे ताकि किसान के साथ धोखा ना हो। और राहुल गांधी एक बहुत मजबूत नेता उभर रहे हैं, केंद्र में लड़ाई लड़ रहे हैं किसान के लिए, उसको लीगल गारंटी देने के लिए इस सरकार को मजबूर करेंगे कि हम करेंगे, हम संघर्ष करेंगे ताकि पूरे देश में एमएसपी जो है वो स्वामीनाथन C2 फार्मूले पे मिलने चाहिए, मूल्य मिलना चाहिए।